अरे चंपकलाल, कैसे गिर गए आप? ये क्या हो गया? फटाफट से मैं जेसीबी को बुलाता हूँ, ठीक है? हेलो, चंपकलाल का ट्रैक्टर खाई में पड़ गया है, तो फटाफट से जेसीबी लेके आ जाओ। अरे कैसे गिर गए थे आप? आपने खाई नहीं देखी थी? चलो ट्रैक्टर तो जेसीबी ले जाएगा, लेकिन हम दोनों है ना अस्पताल जाके आते हैं, ठीक है?